electrostatic potential energy of the system of the charges. Now if suppose there are the two charges Q1 and suppose Q2, these are at infinite distance. They are at infinite distance from each other. During this process there will be no work done. But when we bring that charges from the infinite distance, or when this charge Q2 will be brought towards the charge Q1. पहले दोनों कैसे थे? इनफाइनाइट डिस्टेंस पे थे, मीन्स देर विल बी नो एनी फोर्स ऑफ रिपल्शन और अट्रैक्शन बिटवीन देम. दोनों चार्जेस कैसे? लाइक चार्जेस है, मीन्स क्या रहेगा? दोनों के बीच में फोर्स ऑफ रिपल्शन, लेकिन पहले डिस्टेंस कैसा है दोनों के बीच में का? इनफाइनाइट डिस्टेंस है. इस समय उनके बीच में कोई भी प्रकार का इंटरेक्शन नहीं रहेगा. बट वेन वी ब्रॉड दैट चार्ज Q2 फ्रॉम दैट इनफाइनाइट डिस्टेंस टूवर्ड दिस चार्ज Q1, सो ड्यूरिंग दिस प्रोसेस व्हाट विल हैपन देयर? दिस चार्ज Q1 विल बी एक्सर्ट द फोर्स ऑफ रिपल्शन. ये चार्ज Q1 क्या करेगा? इट विल एक्सर्ट द फोर्स ऑफ रिपल्शन, एंड अगेंस्ट दैट फोर्स ऑफ रिपल्शन देर विल बी वर्क डन. अगेंस्ट दैट फोर्स ऑफ रिपल्शन देर विल बी वर्क डन, एंड दैट वर्क विल बी स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी, एंड दैट पोटेंशियल एनर्जी इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी. उसी को क्या बोला गया है? इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी. मीन्स अब सपोज if there are the charges, we have to bring that charges to their fixed location. Means कोई दो charges है infinite distance पे और उनको एक location पे लेके आना है, अपने को एक particular points पे लेके आना है. तो उस process में जो भी work होगा during the motion of that charges or during the moving that charges, that work will be get stored in the form of which energy? Potential energy. और उसी को क्या बोला गया है? Electrostatic potential energy. Means electrostatic potential energy of the system of charge is defined as the total amount of work done to bring the charges from the infinite distance to their location. Means infinite distance से charges को उनके location पे लाने के process में जो भी work होगा, that work done is nothing but the electrostatic potential energy. So electrostatic potential energy is defined as the total amount of work done to bring the charges from the infinite distance to their location. That is called as electrostatic potential energy, or we will say again it is only the potential energy. So here we see first the potential energy of system of two point charges. Means if suppose there are only two point charges, during this process what will be the work done and what is the amount of energy will be get stored, that first we have to see here. For that, consider suppose this is the x axis, this is the y axis, this is the charge Q1. This is the charge Q1, which is at distance R1, or its position vector from this origin is R1. And this is the charge Q2, its position vector in this plane XY is suppose R2. Okay? And R1 to be the distance between these two charges Q1 and Q2. Means this is the system of two charges. Okay? When that system of two charges will be from here, we have to bring that charge Q1 and Q2 separately at this point, suppose A and B. Two point charges ka system jab bana rahe apan, to kya karna hai apne ko? Charges Q1 aur Q2 ko separately yahan par leke aana hai. Okay, so initially first we brought this charge Q1 from the infinite distance to that point A. Kya karenge apan? Ye jo charge Q1 hai, is charge Q1 ko infinite distance se is point A par, means at the distance R1 from the origin, we have brought that charge Q1. But at that time, this charge Q2 is absent. जिस समय अपन ने charge Q1 को लेके आया, यहाँ पर कोई भी charge नहीं है. यहाँ पर इस XY plane में कोई भी charge नहीं है. Only charge Q1 को अपन infinite distance से लेके आ रहे. As there is no any charge, there is no presence of that Q2. Means there will be exert any force of repulsion on that charge Q1. इस चार्ज Q1 के ऊपर कोई भी फोर्स ऑफ रिपल्शन एग्जर्ट होगा कि नहीं होगा? मींस टोटल वर्क डन टू ब्रिंग दैट चार्ज Q1 फ्रॉम द इनफाइनाइट डिस्टेंस टू दैट पॉइंट ए और एट डिस्टेंस R1, इट बिकम्स जीरो. ओके, मींस चार्ज Q1 को जब इनफाइनाइट डिस्टेंस से इस पॉइंट ए पर लेके आएंगे एट डिस्टेंस R1 फ्रॉम द ओरिजिन, देयर इज नो प्रेजेंस ऑफ एनी चार्ज. कोई भी प्रकार का चार्ज यहां प्रेजेंट नहीं है, इसके ऊपर कोई भी फोर्स ऑफ रिपल्शन एक्ट नहीं होगा, इसलिए टोटल वर्क डन क्या रहेगा? जीरो. But when we brought that second charge Q2 from the infinite distance to that position vector R2 from the origin, at distance R2 from the origin,
अब क्या होगा, पहले जब चार्ज Q1 को लाए यहां पे कोई भी चार्ज नहीं था इसलिए नो वर्क डन, बट व्हेन वी ब्रॉट दैट चार्ज Q2 फ्रॉम द इनफाइनाइट डिस्टेंस टू दैट पॉइंट बी और टू दिस पोजीशन वेक्टर R2, व्हाट विल हैपन देयर, देयर इज द प्रेजेंस ऑफ दैट चार्ज Q1 और नॉट, सो दिस चार्ज Q1 विल बी एक्सर्ट फोर्स ऑफ रिपल्शन ऑन दैट चार्ज Q2, एंड अगेंस्ट दैट फोर्स ऑफ रिपल्शन देयर विल बी वर्क डन, सो दैट वर्क डन बिकम्स व्हाट, W इक्वल टू Q2 into V1, Q2 into V1, क्योंकि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल V इक्वल टू क्या बोलते हैं अपन, W by Q, तो यहां से W इक्वल टू क्या हो जाएगा, V into Q, ओके, मींस व्हाट विल हैपन देयर, ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ दैट चार्ज Q1, देयर विल प्रोड्यूस द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और देयर विल प्रोड्यूस द इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ दैट चार्ज Q1 और नॉट, मींस चार्ज Q1 पहले से यहां पर आके इसका मतलब यहां पर इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी कि नहीं रहेगी, और जब चार्ज Q2 को लेके आएंगे अपन तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगी, इसको अपोज करेगी कि नहीं करेगी, ओके, so this electric potential at this point B or at this distance R2, R12 from the charge Q1 becomes what, V1 equal to 1 by 4 pi epsilon 0 Q1 upon R12, Q1 upon क्या आएगा R12, क्योंकि this charge Q2 का जो distance है किससे, Q1 से, कितना है R12 है, तो यहां पर पोटेंशियल कितना रहेगा 1 by 4 pi epsilon 0 Q1 by R12, so therefore work done becomes 1, यहां पे V1 की वैल्यू पुट अप करो तो क्या मिलेगा 1 by 4 pi epsilon 0 Q1 Q2 upon R12, and this work will be get stored in the form of which energy, बोल रहे अपन potential energy or electrostatic potential energy that is equal to 1 by 4 pi epsilon 0 Q1 Q2 upon R12. This is the electrostatic potential energy for the system of two point charges. But if there are the n number of charges, if there are the n number of charges means more than two charges hai, tab kya hoga? If suppose we have to bring the next charge that is Q3, which is at distance R3 from the origin. Ab tisra charge leke aa rahe apan Q3. Phir se dekho kya hua tha pahle. जब चार्ज Q1 को लाए थे यहाँ पे कोई भी प्रकार की इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं थी इसलिए चार्ज Q1 को लाते समय कुछ भी वर्क नहीं हुआ था, चार्ज Q2 को लाए तब चार्ज Q1 प्रेजेंट था इसने फोर्स ऑफ रिपल्शन एग्जर्ट किया उसके कारण ये वर्क हुआ, अब चार्ज Q3 को जब तुम लेके आओगे तब क्या होगा, ऑलरेडी चार्ज Q1 और Q2 यहाँ पर प्रेजेंट है या नहीं है, सो बोथ द चार्जेस विल बी एग्जर्ट फोर्स ऑफ रिपल्शन और नॉट, सो देयरफॉर वर्क डन बाय दिस चार्ज Q1 ऑन दिस चार्ज Q3, डिस्टेंस कितना हो गया इसका R13, कहां से चार्ज Q1 से, और ये डिस्टेंस कितना हो गया फ्रॉम दिस चार्ज Q टू दिस डिस्टेंस बिकम्स व्हाट R23, ओके, तो एक एक पोटेंशियल निकालेंगे अपन यहां पे एक एक वर्क डन निकालेंगे, सो देयरफॉर W इक्वल टू बाय यूजिंग द सेम फार्मूला दिस वन, तो क्या मिलेगा अपने को 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन 0 Q1, ओके, अपॉन डिस्टेंस कितना है यहां से लेके इसका चार्ज थ्री का Q3 का R13, ये हो गया पोटेंशियल ड्यू टू दिस चार्ज Q1 ऑन दिस एट दिस डिस्टेंस R13 फ्रॉम द चार्ज Q3, ओके, मल्टीप्लाइड बाय क्या करना पड़ता है चार्ज दैट इज Q3, सिमिलरली प्लस ये हो गया किसके कारण वर्क, ड्यू टू दिस प्रेजेंस ऑफ चार्ज Q1 द वर्क डन विल बी कॉट 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन 0 Q1 Q3 अपॉन R13, क्योंकि डिस्टेंस कितना है Q1 और Q3 के बीच में का R13, उसी समय क्या होगा ये जो चार्ज Q2 ये भी क्या करेगा इसके ऊपर फोर्स ऑफ रिपल्शन एग्जर्ट करेगा, तो उसके लिए वर्क क्या होगा 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन 0 Q2 Q3 अपॉन इस Q2 का इस Q3 इस जगह पे पोटेंशियल डिस्टेंस कितना है R23, ये दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है R23, तो यहां पर क्या आएगा डिवाइडेड बाय R23, ओके, मींस वी कैन राइट इट एज ए 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन 0 Q1 बाय R13 प्लस 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन 0 Q2 बाय R23 मल्टीप्लाइड बाय Q3, मल्टीप्लाइड बाय Q3, किससे मल्टीप्लाई करना है उसको Q3 से मल्टीप्लाई करना है Q1 बाय R13 प्लस बराबर है, ठीक है, मींस इसको अपन ने पहले सॉल्व किए थे देख बुक में तुमको ये वाली स्टेप दी बाद में ये वाली स्टेप है, अब इसी तरह से अगर फिर से नंबर ऑफ चार्जेस लेके आ रहे Q4 चार्ज को लेके आना है तो क्या करना पड़ेगा अब यहां पर
क्या हो जाएगा, W इक्वल टू, ये लाया मैंने चार्ज Q4 फोर, यहां पर कौन सा चार्ज लाया Q4, इसका डिस्टेंस कितना R14, इससे डिस्टेंस कितना R24, इससे डिस्टेंस कितना R34, सबकी क्या करेंगे अपन यहां पर एडिशन, मिस क्या होगा यहां पर 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू वन अपॉन आर वन थ्री प्लस 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू टू बाय आर टू थ्री प्लस 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू थ्री, डिस्टेंस कितना इस चार्ज के ऊपर मुझे क्लियर थ्री से, दैट इज आर थ्री फोर, आर थ्री फोर मल्टीप्लाइड बाय दैट चार्ज जो चौथा लेके चार्ज फोर चार्ज लेके अपन कौन था क्यू फोर, दिस इज इक्वल टू 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू वन क्यू फोर अपॉन आर वन फोर सॉरी आर वन फोर प्लस 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू टू अपॉन क्यू टू क्यू फोर इंटू अपॉन आर टू फोर प्लस 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू थ्री क्यू, सो वी कैन राइट इट एज ए 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो वॉट क्यू वन क्यू फोर अपॉन आर वन फोर प्लस Q2 into Q4 upon R24 plus Q3 into Q4 upon R34. Okay. So this is the work done to bring that charges. जो यहाँ पे निकाले थे अपन ने कौन थे कौन थे? X axis, Y axis and Z axis यहाँ पर Q1, Q2, Q3 और Q4 charges लेके आए थे अपन ने. इसका डिस्टेंस क्या बोले थे? R1, इसके लिए क्या लिए थे? Q2 के लिए. R3, इसके लिए क्या था? R4 like this. Okay. तो ये टोटल वर्क जो हो रहा है फॉर ब्रिंगिंग दैट फोर चार्जेस टू दैट सिस्टम फ्रॉम द सिस्टम ऑफ फोर पॉइंट चार्जेस, द टोटल वर्डन बिकम्स व्हाट दिस वन एंड दिस विल बी गेट स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ विच एनर्जी, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी. इफ यू हैव टू ब्रिंग द एन नंबर ऑफ चार्जेस, वी हैव टू फाइंड आउट द सिस्टम ऑफ, जैसा टू पॉइंट चार्ज सिस्टम था वैसे एन नंबर ऑफ चार्जेस का सिस्टम अगर फॉर्म करना है तो टोटल पोटेंशियल एनर्जी बिकम्स 1 बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो समेशन ओवर क्यू जे क्यू के अपॉन आर जे के फॉर द आल वैल्यूज, मीन्स यहां पर जे की वैल्यू कहां से 1 से लेके एन तक की और के की वैल्यू क्या आएगी 1 से एन तक के, मीन समेशन के फॉर्म में टोटल एन नंबर ऑफ चार्जेस के लिए क्या लिख सकते हैं अपन, द सिस्टम टोटल पोटेंशियल एनर्जी और द इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम ऑफ द चार्जेस. ओके, थैंक यू.